हाँ जी, तो आज जानकारी दूंगा तुमने सांस से जुड़ी। कई भाइयों का सांस की बीमारी ने बिल्कुल तहस नहस कर रखा है। कई का पुरानी खांसी ने टीवी बना दी, दमा हो रहा है। खांसी ते रात ने नींद को नहीं आती। बहुत ही जबरदस्त फार्मूला बता दूंगा तुमने आज। एक के टैबलेट है, वह तुमने खाली पेट लेनी है। तारा नजला हो, खांसी हो, पुराना दमा हो, टीबी बन रही हो, एलर्जी हो, और सांस की नली या जिसमें वो सांस आवापन है वो फूल रही हो या सोई आ रही हो उस पर, या थोड़ी दूर जान दे सांस चढ़ जाता रहे। गजब का रिजल्ट है। 1-1.5 महीने ले लियो या 15-20 दिन ले लियो, हफ्ता में रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा तारा। इतनी कारगर चीज है वह। बहुत ही बेहतरीन फॉर्मूला है, लेके देखियो तमें। नाम कौन पूछो उसका? नाम है उसका शवा सारी गोल्ड। एक एक गोली सवेरे शाम या 2-2 गोली, ज्यादा दिक्कत है तो सवेरे शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले ले लियो। जो कहने मेरा थोड़ी सी दूर जाते सांस चढ़ है, एक हफ्ता में देख लियो घोड़े की तरह बाजन लाए जगह सांस नहीं चढ़ेगा। सांस का बहुत ही गजब का फार्मूला है। और किसी भाई बहन का बलगम जम रहा हो या बलगम बार बार बनने लग रहा है, इसने ले लियो, बलगम नहीं बनागा तारा और घोड़े की तरह फिर दोबारा चलने लग जाओगे। बहुत ही अच्छी चीज है और बिल्कुल आयुर्वेदिक है। अगर आप कोई भी मेडिसिन ले रहे हो तो अपने डॉक्टर की राय जरूर ले लियो। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दियो। अगर किसी भाई का या बहन का सांस से जुड़ी कोई भी दिक्कत है तो यह वीडियो उसका द्वारा शेयर कर दियो, घोड़े की तरह बजने लग जाओ। राम राम।